हाँ तो हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि आप लोगों को पता है मैं बिहार बोर्ड क्लास 10th वालों के लिए क्रांति बैच लॉन्च किया हूँ। लेकिन इस क्रांति बैच में पिछले कई दिनों से वीडियो अपलोड नहीं होता है और मैं आपसे वादा किया था जो मैं अब रुकने वाला नहीं हूँ। मैं आपके लिए डेली वीडियो अपलोड करूँगा और आपका तैयारी में एक बेहतर रंग लाऊँगा। लेकिन मैं बच्चों का कमेंट पढ़ता था तो बच्चे लगातार कमेंट कर रहे थे जो सर आपके वीडियो में बहुत ज़्यादा साउंड प्रॉब्लम होता है। तो मैं इस बात को ध्यान में रखते हुए वीडियो अपलोड करना बंद कर दिया था और मैं इस समस्या का समाधान करने के लिए एक माइक यानी माइक्रोफ़ोन में ऑर्डर किया था और वो माइक्रोफ़ोन फाइनली आज मेरे पास आ चुका है और उसी माइक्रोफ़ोन से मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना जो साउंड पहले से बेहतर है या फिर नहीं है। और ये वीडियो मैं आज 12 अप्रैल को शूट कर रहा हूँ और कल 13 अप्रैल है और कल से यानी 13 अप्रैल से लगातार फिर इस यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड होगा। और हमसे जुड़ के अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और हमारा वीडियो थोड़ा भी पसंद होता है तो लाइक भी कर देना और हमारा सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आगे शेयर भी करना। थैंक यू।